नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं टीएसपी आयुर्वेदा। और आज बात करते हैं खांसी की। खांसी एक संक्रामक एलर्जी है, वायरस है। ये कई तरह के वातावरण से होती है, जैसे अधिक धूम्रपान होना, धुआं धुआं कोहरा अधिक इसके कारण है। वर्षा ऋतु में सर्दी होने से कई तरह की एलर्जी होती है। नाक बहना इसके लक्षण है। सबसे पहले आप अपनी जांच कराइए। खांसी कई तरह से हो सकती है आपको, तो उसके बाद आप घरेलू उपाय भी यूज़ कर सकते हो और साथ में आप आयुर्वेदिक भी यूज़ कर सकते हो। तो इसमें आपने क्या करना है, सबसे पहले आप ध्यान रखें धूम्रपान ना करें, तेलिया चीज़ ना खाएं और नज़दीकी हॉस्पिटल में जाएं। आयुर्वेदिक में या मेडिकल स्टोर में आसानी से आपको मिलने वाली ये है तालीशादी चूर्ण, जो आपको शहद के साथ लेना है। अधिक खांसी सूखी है और गीली है तो आपने टंकन भस्म के साथ लेनी है, बलगम वाली। और साथ में इसके साथ आपको मिलता है